आज फिर संध्या की थकी हुई किरणें मेरे सूने आंगन की देहरी पर कुछ पल ठहरी और फिर बिना कोई निशान छोड़े लौट गईं। मंदिर के प्राचीन शिखर से आती घंटियों की धीमी गूंज हवा में तैरती रही, जैसे कोई पुराना राग अब भी समय के हृदय में जीवित हो। उस मधुर ध्वनि के बाद जो मौन उतरा, वही मेरे जीवन का सबसे सच्चा साथी बन गया। पीपल के नीचे रखी पत्थर की पुरानी चौकी पर आज भी ओस की बूंदें वैसी ही चमकती हैं। मैंने उन्हें हथेली में लेने की कोशिश नहीं की, क्योंकि कुछ चीजें छूते ही बिखर जाती हैं। यादें भी ऐसी ही होती हैं, उन्हें बस दूर से महसूस किया जा सकता है। जितना पकड़ना चाहो उतनी ही गहराई से वे समय की धुंध में उतर जाती है। दूर बहती नदी के किनारे बैठा तो देखा कि जल अपने भीतर डूबते सूरज के रंगों को चुपचाप समेटे बह रहा है। किसी लहर ने पीछे मुड़कर नहीं देखा, हर धारा आगे बढ़ती रही, जैसे उसे विश्वास हो कि हर बिछड़न के बाद भी समुद्र उसका इंतजार कर रहा है। उसी विश्वास में मैंने प्रेम का सबसे शांत अर्थ पाया। रात ने अपने काले आंचल पर एक अकेला तारा टांक दिया। वह बहुत छोटा था पर उसकी चमक अड़िग थी। उसे देखकर लगा कि विरह में भी आशा की एक लौ हमेशा बची रहती है। वही छोटी सी रोशनी मनुष्य को टूटने नहीं देती, वही उसे हर नई सुबह तक पहुंचने का साहस देती है। मैंने तुम्हारे नाम को अब अपने शब्दों से मुक्त कर दिया है। वो मेरी धड़कनों की निःशब्द लय बन चुका है। हर सांस के साथ वो भीतर गूंजता है और हर प्रार्थना के साथ आकाश की ओर उठ जाता है। मुझे लौटकर कुछ नहीं चाहिए। यदि तुम्हारे जीवन में शांति बनी रहे तो वही मेरी सबसे बड़ी प्राप्ति होगी। आधी रात के अंतिम पहर जब सफेद चंपा के फूलों पर ओस उतरती है, तब पूरी बगिया बिना कोई गीत गाए महकने लगती है। उसी तरह कुछ प्रेम कभी बोले नहीं जाते, फिर भी उनका अस्तित्व हर दिशा में महसूस होता है। वे आंसुओं में नहीं करुणा में बदल जाते हैं। विरह में नहीं आशीर्वाद में बदल जाते हैं। यदि किसी दिन किसी शांत मंदिर में जलते दीप को देखकर तुम्हारी आंखें अनायास नम हो जाएं, यदि किसी पुराने वृक्ष की छाया तुम्हें बिना कारण रोक ले, या किसी अनसुने राग की धुन तुम्हारे मन में देर तक ठहर जाए, तो समझना कि सच्चा प्रेम कहीं गया नहीं। वो समय से ऊपर उठ
उठकर प्रार्थना बन चुका है। वही प्रार्थना मेरे जीवन का अंतिम संगीत है। वही मेरी आत्मा का सबसे पवित्र स्वर है। और वही